إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين حضرات ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ کے روبرو قرآن مجید کی ایک چھوٹی سی آیت پڑھی ہے اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مخاطب ہو کے فرمایا کہ وذکر فإن الذکرى تنفع المؤمنین اے پیغمبر آپ نصیحت کرتے رہیے اس لیے کہ نصیحتیں اہل ایمان کو یقیناً فائدہ دیتی ہیں جمعہ کی اس مناسبت سے آج میں آپ کے سامنے کچھ قیمتی نصیحتیں لے کر حاضر ہوا ہوں اور نصیحت کی جب بات آئے تو حدیث رسول سے بہتر سامان نصیحت کوئی اور دنیا میں نہیں ہے تو آج کی گفتگو میں نے آپ کے لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک عظیم حدیث کا انتخاب کیا ہے جس حدیث میں تین ایسی نصیحتیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی ہیں کہ اگر ان تین نصیحتوں میں کسی ایک نصیحت پر بھی کما حق کہو عمل ہو جائے انسان کا بیڑا پار ہو جائے اور خوش نصیب ہیں وہ لوگ اور سعادت مند ہیں وہ لوگ کہ جو ان تینوں نصیحتوں پر عمل کرتے ہوں حدیث سنن ترمذی کی ہے اور سنن ترمذی کے علاوہ اور کتب احادیث میں بھی موجود ہے صحابی رسول ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ اس کے راوی ہیں معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ نے بھی اس حدیث کو روایت کیا ہے اور تین قیمتی نصیحتیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں ارشاد فرمائی ہیں حضرت معاذ اور حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہما کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اتق اللہ حیث ما کنت واتبع السیئة الحسنة تمحوها وخالق الناس بخلق حسن حدیث کے الفاظ بس اتنے ہیں لیکن یہ تین ایسی قیمتی نصیحتیں ہیں کہ واللہ کما حقہ ان میں سے ایک پر بھی عمل نصیب ہو گیا ہماری اور آپ کی دنیا اور آخرت کامیاب ہو گئی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں پہلی نصیحت اتق اللہ حیث ما کنت جہاں کہیں رہو اللہ سے ڈرو جہاں کہیں رہو تقوی کا دامن تمہارے ہاتھ سے چھوٹنے نہ پائے پہلی نصیحت تقوی کی جا رہی ہے کہ زندگی میں ہمیشہ اللہ سے ڈرتے رہو ہر سانس ڈرتے رہو ہر لمحہ ڈرتے رہو اور کہا جا رہا ہے کہ تقوی اس کی سچی پہچان کیا ہے کہ انسان جہاں بھی رہے وہ اللہ سے ڈرتا رہے یہی تقوی کی پہچان ہے تقوی اسے نہیں کہتے کہ میں مسجد میں ہوں تو اللہ سے ڈر رہا ہوں اور مارکٹ میں جاتا ہوں تو جھوٹ بولتا ہوں ظلم کرتا ہوں دھوکہ دیتا ہوں تقوی اسے نہیں کہتے ہیں کہا تقوی اللہ کے اس خوف کو کہتے ہیں جو زندگی کی ہر سانس میں شامل رہے
वो मस्जिद में भी रहे, वो घर में भी रहे, वो दुकान में भी रहे, वो मकान में भी रहे, वो सफर में भी रहे, वो हजर में भी रहे, वो तन्हाइयों में भी रहे, वो इज्तिमाइयत में भी रहे, अल्लाह का खौफ, अल्लाह का डर और ये एहसास कि मुझे अल्लाह के सामने खड़े होना है, अल्लाह के सामने जवाब दे होना है, अल्लाह का खौफ जो जिंदगी की एक एक सांस में हो, उसको तकवा कहते हैं। इत्तकिल्ला हिसुमा को आप जानते हैं, सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन ने जब प्यारे नबी की जिंदगी के आखिरी अय्याम में जब सहाबा को यह एहसास हुआ कि प्यारे नबी दुनिया से रुखसत होने वाले हैं, जब सहाबा ने इस एहसास के साथ कि नबी अब दुनिया से रुखसत होने वाले हैं, जाने वाले हैं, आपसे कुछ कीमती नसीहतें हमें ले लेनी चाहिए। इरबाज इब्न सारिया रजी अल्लाह अन्हु की हदीस है कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मर्तबे बड़ी फसीह बलीग नसीहत इरशाद फरमाई जिससे सुनने वालों के आंखें बह पड़ी, दिल कांप उठे, तो सहाबा ने कहा या रसूल अल्लाह कअन्नहा मौइज़तु मुवद्दिइन फऔसीना, कहा कि लगता है अल्लाह के नबी आपकी नसीहत तो हमेशा नसीहत हुआ करती है लेकिन आज का अंदाजे नसीहत कुछ अलग ही है, आज का अंदाजे नसीहत कुछ जुदा ही है और आपकी तर्ज गुफ्तगू से लग रहा है कि आप शायद दुनिया से बहुत जल्द रुखसत होने वाले हैं, लिहाजा अगर बात ऐसी ही है कि दुनिया से रुखसती का वक्त आपका करीब है, फाउसीना हमें वसीयत कर जाइए, हमें नसीहत कर जाइए, आने वाली नस्लों को वसीयत कर जाइए। सहाबे किराम ने प्यारे नबी की दुनिया से रुखसती के हवाले से जब वसीयत की दरख्वास्त की तो प्यारे नबी ने सबसे पहली नसीहत जो इरशाद फरमाई का उसीकुम बितक्वल्लाह, उसीकुम बितक्वल्लाह। लोगों जामे नसीहत सुनना चाहते हो और जामे वसीयत सुनना चाहते हो, जामे पैगाम सुनना चाहते हो, उसीकुम बितक्वल्लाह, मैं तुम सबको अल्लाह के तकवे की वसीयत करता हूं कि जिंदगी में हर सांस हर लम्हा अल्लाह से डरते रहो, बोलने से पहले सोचो जो बोल रहा हूं अल्लाह के सामने अगर पूछताछ हुई तो क्या जवाब दूंगा इस पर, कदम बढ़ाने से पहले सोचो जिस मंजिल की तरफ कदम बढ़ा रहा हूं इस सिलसिले में अल्लाह के पास सवाल हो गया तो मेरा क्या जवाब होगा, जिंदगी का तुम्हारा हर कौल और अमल अल्लाह के खौफ और अल्लाह के तकवे के साए में होना चाहिए। उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह अन्हु ने उबई बिन काब रजी अल्लाह अन्हु से पूछा, उबई तकवा किसे कहते हैं? हजरत उमर के पूछने का यह मतलब हरगिज नहीं कि हजरत उमर को नहीं मालूम था, हजरत उमर बहुत इल्म शख्सियत, उबई बिन काब रजी अल्लाह अन्हु भी बहुत इल्म शख्सियत, इल्म वाला इल्म वाले से फायदा उठाना चाहता है, इल्म वाला अपने तजुर्बात अपना इल्म दूसरों से शेयर करता है, तो उबई बिन काब के मकाम और मर्तबे से हजरत उमर वाकिफ थे। हजरत उमर ने कहा कि उबई तकवा किसे कहते हैं बताओ ना। उबई बिन काब रजी अल्लाह उन्होंने बड़े सादा से अंदाज में हजरत उमर को जवाब दिया कि अमीरुल मोमिनीन जरा बताइए अगर कभी आपको किसी ऐसे रास्ते पर चलने का मौका आ जाए जो रास्ता के बड़ा तंग हो, दोनों तरफ कांटेदार झाड़ियां हो, इधर भी कांटेदार झाड़ी इधर भी कांटेदार झाड़ी, रास्ता तंग, कैसे चलेंगे आप? हजरत उमर ने कहा रास्ता तंग दोनों तरफ कांटेदार झाड़ियां, एक एक कदम फूम फूम कर रखना पड़ेगा मुझे, सीधा चलना पड़ेगा मुझे, दाएं हटूंगा तो दाहिनी जानिब की कांटियों से मेरा कपड़ा उलझ जाएगा, बाएं हटूंगा बाएं जानिब की कांटियों से मेरा कपड़ा उलझ जाएगा, एक एक कदम फूंक फूंक कर रखना पड़ेगा और सीधा चलना पड़ेगा। उबई बिन काब ने कहा कि बस अमीरुल मोमिनीन बस इसी एहतियात के साथ जिंदगी गुजारने का नाम तकवा है। समझ जाइए कि जिंदगी का सफर भी एक ऐसा ही तंग रास्ता है जहां दोनों तरफ कांटेदार झाड़ियां। हजरात यहां उबई बिन काब रजी अल्लाह अन्हु ने तकवे को समझाने के लिए जो मिसाल दी है ना, ये बड़ी मानखेज मिसाल है। कहा कि तंग रास्ता है, दोनों तरफ कांटेदार झाड़ियां हैं, चलने वाले को इन दोनों कांटेदार झाड़ियों से खुद को बचाना है। ये जानते हैं ये असल में तकवे का जो कॉन्सेप्ट पेश किया है इस मिसाल के जरिए से, शैतान मुझे और आपको शिकार करने के लिए, हम इंसानों को गुमराह करने के लिए दो किस्म के जाल बिछाता है, दो किस्म के हमले करता है, वह हर शख्स भी ये दो हमले करता है। तकवा नाम है शैतान के इन दो हमलों से खुद को बचाने का।
क्या हैं ये दो हमले? याद रखो, शैतान दो किस्म की जाल बिछाता है। जो पहले हमले में बच गया उसके सामने दूसरी जाल बिछाता है। अच्छे अच्छे लोग जो पहले हमले में उसे शिकस्त दे दिए, उसे हरा दिए, दूसरे हमले में खुद हार जाते हैं, उसे अहले इल्म कहते हैं। पहला हमला है शुभात का, दूसरा हमला है शहवात का। पहला हमला शैतान करता है मुझ पर, आप पर और हर साहिब ईमान पर, उसे कहते हैं शुभात का हमला। यानी हमारे दिल में ईमान के सिलसिले में शक डाल देता है, दीन के सिलसिले में शुकू को शुभात डाल देता है, अल्लाह के सिलसिले में शुकू को शुभात डाल देता है, आखिरत के सिलसिले में शुकू को शुभात डाल देता है। गलत किस्म के ख्यालात अल्लाह के सिलसिले में आने लगते हैं, गलत किस्म के ख्यालात दीन के सिलसिले में आने लगते हैं, गलत किस्म के ख्यालात कुरान के सिलसिले में आने लगते हैं, गलत किस्म के ख्यालात आखिरत के सिलसिले में आने लगते हैं। क्या वाकई हम मरने के बाद उठेंगे क्या? क्या वाकई कियामत कायम होगी क्या? या बस ऐसे ही है सब कुछ? ये पहला हमला होता है शैतान का, जिसे शुभात का हमला कहा जाता है। और जिनके पास इल्म होता है, जिनके पास इल्म होता है, जिनका रिश्ता इल्म से होता है, जिनका ताल्लुक इल्म से होता है, वो इस हमले में शैतान को शिकस्त देते हैं। इल्म उनके हर सवाल का जवाब दे देता है उन्हें। जो जो शुभात शैतान जहन में डालता है, इल्म उसके एक एक शुबे का जवाब देता जाता है। इल्म वाला इस पहले हमले में शैतान को शिकस्त देने में कामयाब होता है। और रहे वो लोग जो इल्म किताबो सुन्नत से दूर, इल्म शरीयत से दूर, इल्म अकाइद से दूर, उनमें से बहुत सारी अपने मताए ईमान गवाह बैठते हैं। कहने को उनका नाम अब्दुल्ला अब्दुर्रहमान है, कहने को उनका नाम जैद बकर है, कहने को वो मस्जिद में आते भी हैं, कहने को सर पे टोपी चेहरे पे दाढ़ी भी रहती है, कहने को वो मस्जिदों में हाजिरी भी देते हैं, नमाजें भी पढ़ते हैं। दिल का हाल पूछो तो अपनी मताए ईमान और यकीन कब के गवाह बैठे हैं। यकीन नहीं अल्लाह की बातों पर, यकीन नहीं रसूलुल्लाह की बातों पर, यकीन नहीं कुरान के पैगाम पर, यकीन नहीं हदीस के पैगाम पर। यह पहला हमला होता है जहां शैतान शुभात के जरिए से इंसान को गुमराह करता है। और जैसा कि हमने कहा, जिसे अल्लाह तौफीक दे, जिसके पास इल्म हो, वो हर शुभे का जवाब उसका इल्म दे देता है। शैतान इस इंसान के पास दूसरे रास्ते से आता है, उस इंसान पे दूसरा हमला करता है कि चलो इसको मैं शुभात के रास्ते से बहका ना सका, मैं इसके ईमान में शक ना डाल सका, मैं इसके अकीदे को लूट ना सका, मैं इसकी तौहीद को बिगाड़ ना सका, चलो अब दूसरा हमला। इस दूसरे हमले को अहले इल्म कहते हैं शहवात का हमला। शहवत, शहवत इंसानी तबीयत और इंसानी मिजाज में अल्लाह ने कुछ चीजों की तरफ रुझान रखा है, मैलान रखा है। इंसान की ख्वाहिशें, अगर शहवात का आसान तर्जुमा कहें, इंसान की ख्वाहिशें, ख्वाहिशात के रास्ते से आता है शैतान। अल्लाह ने कहा ज़ुय्यिना लिन्नासि हुब्बुश शहवाति मिनन निसा वल बनीन वल क़नातीरिल मुक़न्तरा मिनज़ ज़हबि वल फ़िद्दा वल ख़ैलिल मुसव्वमति वल अनआमि वल हर्स। शहवत, शहवतों में सबसे बड़ी, सबसे बड़ा फितना औरत का फितना। किसी के पास औरत के रास्ते से जाता है, किसी के पास नाजायज दौलत के रास्ते से जाता है, किसी के पास शोहरत के रास्ते से जाता है, किसी के पास कुर्सी के रास्ते से जाता है, किसी के पास ओहदा व मनसब के रास्ते से जाता है। ये वो चीजें हैं जिसकी तलब और जिसकी चाहत मेरे अंदर भी है, आपके अंदर भी है। शरीयत कहती है कि इन चाहतों को जायज दायरे में रखो, जायज दायरे में रखो। जायज दायरे में रखकर अपनी इन ख्वाहिशात को पूरी करने की शरीयत तालीम देती है, लेकिन शैतान को चूंकि गुमराही मकसूद होती है, तो वो इंसानों के पास जिनको वो शुभात के जरिए गुमराही करता, वो शहवतों के जरिए से आता है, ख्वाहिशात के जरिए से आता है। और यहां वो अच्छे अच्छे बड़े बड़े पहलवान जो पहले हमले में शैतान को शिकस्त दे दिए थे, हरा दिए थे, वो यहां इस दूसरे हमले में आसानी से शिकस्त खा जाते हैं। माल का बात, माल की जब बात आती है, दौलत की जब बात आती है, तो दौलत की हवस ऐसी है कि मैं हलाल और हराम की तफरीक नहीं, जायज और नाजायज की कोई तमीज नहीं, बस हल में मजीद, हल में मजीद, हल में मजीद, और चाहिए और चाहिए और चाहिए। जिंदगी, जिंदगी सामान 100 बरस का है, पल की खबर नहीं।
मैंने दौलत इतनी जमा की है कि मेरी नस्लें खा सकती हैं, फिर भी हवसे दुनिया ऐसी कि हलालो हराम की तमीज के बगैर। देखो शरीयत माल कमाने से रोकती नहीं है, दौलत जमा करने से शरीयत मना करती नहीं है, बस शरीयत कहती है कि जायज और हलाल रास्ते से जितना कमाना है कमाओ, जायज और हलाल रास्ते से जितना जमाना है जमाओ, शरीयत आपको रोकती नहीं है। लेकिन जहां हलालो हराम की तमीज मिट जाए, मुझे मालूम है कि लुकमा जो मैं खा रहा हूं लुकमा हराम है, मुझे मालूम है कि ये जो घूंट मैं पी रहा हूं ये घूंट पानी का हराम है, मुझे मालूम है कि ये जो कपड़ा मैं पहन रहा हूं लिबास हराम है, मुझे मालूम है कि ये इस दौलत की पाई पाई हराम की है, सूदी मामलात करता हूं जानबूझकर, धोखा देता हूं जानबूझकर, दूसरों की प्रॉपर्टीज पे दावे करता हूं जानबूझकर, लायरों की ताकत के बल पे दूसरों की जायदाद पे हकदारी जताता हूं जानबूझकर। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शहवतों का जो फितना है, इस फितने से अपनी उम्मत को आगाह करते हुए आपने फरमाया था, मा तरक्तु बादी फितनतन नज़र अला रिजाल मिनन निसा। आपने कहा शहवतों के फितने से होशियार रहो, शहवतों के फितने से होशियार रहने की तलकीन करते हुए आप फरमाते हैं कि मैंने मेरे बाद, मैंने अपने बाद मर्दों के लिए औरत से बड़ा कोई फितना नहीं छोड़ा है, मर्दों के लिए औरत से बड़ा कोई फितना नहीं छोड़ा है। यहां शरीयत औरत की तहकीर नहीं कर रही है, औरत की कोई तजलील नहीं कर रही शरीयत, बल्कि शरीयत उन खवातीन की बात बता रही है जो शरीयत के दायरे से बाहर होती हैं, बेहया होती हैं, बेपर्दा होती हैं, बेहिजाब होती हैं, बनसवर के सड़कों पर गलियों पर दावतें नजारा मर्दों को देती हैं, ऐसी औरतों को वक्त का बहुत बड़ा फितना करार देते हुए आपने फरमाया कि मैं तरक्तु बादी फितनतन नज़र अला रिजाल मिनन निस, मैंने अपने बाद मर्दों के लिए औरतों से बड़ा और लड़कियों से बड़ा कोई फितना नहीं छोड़ा। हजरात यकीन कीजिए, तकवा नाम है उस जिंदगी का जिस जिंदगी में आप और हम शैतान के इन दो हमलों में शैतान को नाकाम करें, शुभहात के हमले में भी वो नाकाम हो, शहवतों के हमले में भी वो नाकाम हो। और जैसे शुभहात के हमले से बचाने वाली चीज इल्म है, तो शहवतों के हमले से बचाने वाली चीज सब्र है। शहवतों के हमले से वही बच सकता है जिसके पास सब्र हो। तो इल्म और सब्र, ये दो चीजें ऐसी हैं जो आपको शैतान की इन दो हमलों से बचाकर अल्लाह के मुत्तकी बंदों के सफ में शामिल करती। इत्तकिल्लाह ऐसुमाकुम, जहां रहो अल्लाह से डरो, मुत्तकी बनो। और याद रखो एक और तकवे का कॉन्सेप्ट में बताता हूं, आदमी का तकवा, आदमी का तकवा उसकी पहचान कहां होती है? आदमी के तकवे की पहचान उसकी इबादतों से नहीं हुआ करती। कुरान पढ़ो, कुरान में तकवे का वर्ड और तकवे का लफ्ज इबादात से ज्यादा मामलात के सियाक में आया है, मामलात के सियाक में आया है। मतलब यह है आदमी के तकवे को देखना हो तो उसका लेन देन देखो, उसके मामलात देखो, उसका तर्ज मुआशरत देखो, कौन तकवे में कहां खड़ा है वो वहां मालूम होता है। तो इसलिए मोहतरम भाइयों, पहली नसीहत है इत्तकिल्लाह हैसुमा कुन, जहां रहो अल्लाह से डरते रहो, अल्लाह के तकवे का दामन अपने हाथ में थामे रखो। और शरीयत कहती है तकवा, ये इतनी बड़ी सआदत है, दुआओं दुआ के लिए जब हाथ उठते हैं अल्लाह से मांगना चाहिए कि अल्लाह मुझे मुत्तकी बंदों में शामिल फरमा, मुझे तकवे की दौलत नसीब फरमा, ये मांगना चाहिए अल्लाह से। और दुआएं सिखाई गई, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुकल हुदा वत्तुका वलअफाफ वलगिना, अल्लाह मैं तुझसे हिदायत मांगता हूं, मैं तुझसे तकवा मांगता हूं, मैं तुझसे पाक दामनी मांगता हूं, मैं तुझसे बेनियाजी मांगता हूं। रब से मांगना चाहिए कि परवरदिगार अपने फजल व करम से अपने नेक साले मुत्तकी बंदों में मुझे शामिल फरमा दे। दूसरी नसीहत कहा अत्बे सय्यत अलहसनत तमहुहा, दूसरी बड़ी प्यारी नसीहत कहा जब भी गुनाह हो जाए, बुराई हो जाए, गुनाह के फौरन बाद नेकी कर लो कि वो नेकी गुनाह को मिटा के रख देगी। देखो हम सब बशर हैं, हम सब इंसान हैं, हम सुबह गलती करते हैं, शाम गलती करते हैं, आज गलती करते हैं, कल गलती करते हैं, जानबूझकर भी करते हैं, अनजाने में भी करते हैं, बशर बशर है, इंसान इंसान है। ये खताओं का पुतला है, ये गुनाहों का पुतला है,
इस जमीन पर अंबिया और रसूलों के सिवा कोई गुनाहों से मासूम ना रहा, कोई खताओं से मासूम ना रहा। अल्लाह तबारक व तआला की रहमत भी उसी कदर कुशादा है कि तू जिस कदर खताकार है इंसान, तू जिस कदर गुनहगार है इंसान, मेरी रहमत और मगफिरत भी तेरे लिए उसी कदर वसी और कुशादा है। बस जब भी गुनाह हो जाए, जब भी खता हो जाए, मेरी तरफ रुजू हो जा, मेरी तरफ रुजू हो जा, मेरी दरबार में आके मेरी जनाब में कुछ आंसू बहा दे, नदामत के आंसू बहा दे, अपनी खताकार होने का इकरार कर ले, अपने गुनहगार होने का इकरार कर ले, मैं तेरे सारे गुनाहों को बख्श दूंगा। ये अल्लाह तबारक व तआला का वादा है। गुनाहों की बख्शिश, खताओं की बख्शिश का एक तरीका तो यही है कि जब भी हमसे गुनाह हो, जब भी हमसे खता हो, जबान से हम तौबा करें। लेकिन इस हदीस में गुनाहों से तौबा करने का एक दूसरा तरीका बताया गया और वो ये है, जबान के बजाय अमल से तौबा करना। और अमल से तौबा करने का मतलब यह है कि जब भी गुनाह हो जाए, छोटा हो कि बड़ा, फौरन उस गुनाह का एहसास करके एक नेकी कर लो। कोई गुनाह कर दिया, किसी को गलत नजर देख लिया, गुनाह याद रखो, सामने कोई गरीब आया उसको सदका कर दो। उस गुनाह को याद रखकर कि परवरदिगारा वो जो गलत नजर देख लिया इस सदके के इवज माफ फरमा दे। अत्बेसैयत अलहसनत तमहुहा, जब भी गलती हो जाए, गुनाह हो जाए, फौरन नेकी कर लो, ये नेकी उस गुनाह को मिटा के रख देगी। और जितना बड़ा गुनाह किया, जितना बड़ा गुनाह किया, नेकी भी उतनी ही पावरफुल करो ताकि वो उसका कफारा बन सके। हदीसों में आता है, देखिए, जब सब लोग मक्का छोड़कर मदीना हिजरत किए, मुख्तलिफ मकामात में ईमान कबूल करने वाले साहबा हिजरत कर रहे थे मदीना, तो हजरत तुफैल बिन अमर दौसी रजी अल्लाह वान अपने दोस्त, अपने एक साथी के साथ हिजरत करके वो भी मदीना आए। हजरत तुफैल बिन अमर दौसी रजी अल्लाह वान मदीना आए। मदीना आने के बाद उनके जो दोस्त थे हजरत तुफैल के, मदीने की आबो हवा, मदीने का मौसम, मदीने का क्लेमेंट जो उन्हें रास ना आया, सेट ना हुआ, बीमार हो गए। बीमार होने के बाद पहले से अपने वतन को छोड़ के आना, रिश्तेदारों को छोड़ के आना, बस्ती को छोड़ के आना, वो पुरानी यादें सता रही थी। इधर मौसम, आबो हवा, क्लेमेंट रास ना आया, बहुत परेशान हो गए, बीमार हो गए। बीमारी बढ़ती गई, बढ़ती गई, सब्र नहीं हो सका, सब्र नहीं हो सका। हजरत तुफैल बिन अमर दौसी के इस साथी ने क्या किया, खैंची ली या एक छुरी ली, छुरी लेकर अपनी उंगलियां आप काट ली, टेंशन में अपनी उंगलियां आप काट ली और खून बहता गया, बहता गया, खून बहते बहते इंतकाल कर गए, इंतकाल हो गया। सहाबी हैं, प्यारे नबी मौजूद हैं, प्यारे नबी के हीने हयात, प्यारे नबी की मौजूदगी में इतनी बड़ी गलती हो जाती है। हिजरत जैसी नेकी करके, अपने वतन, रिश्तेदार, दोस्तों अहबाब की मोहब्बत को कुर्बान करके वो मदीना आए हैं, बस इतनी बड़ी गलती हो गई, उंगलियां काट ली, खून बहता गया और खून बह बह के जान ही निकल गई। आपको मालूम है खुदकुशी करने वाले के सिलसिले में शरीयत का कानून कितनी सख्ती आई है, खुदकुशी को शरीयत ने किस नजर से देखा है। बुखारी की हदीस है, जब एक बंदे ने खुदकुशी की तो अल्लाह ने कहा, बादरनी अब्दी बिनफ्सी ही हर्रमतु अलैहिल जन्ना, मेरे बंदे ने सुसाइड करके अज खुद मेरी तरफ आने में जल्दी कर ली, मैंने इस पे जन्नत हराम कर दी है। खुदकुशी करने वाले के सिलसिले में बुखारी ही की एक और हदीस में आप फरमाते हैं, मन कतल नफ्सहु बिहदीदतिन फहदीदतुहु फी यदी यतवज्जउ बिहा फी बत्निही फी नार जहन्नम खालिदन मुखल्लदन फीहा अबदा, जिसने किसी छुरी के जरिए से, किसी हथियार से खुदकुशी की होगी, कल नारे जहन्नम में वो हथियार उसके हाथ में होगा और वो खुद अपने पेट में वो छुरा घोंप रहा होगा, खुद को अजाब दे रहा होगा, खुद को तकलीफ दे रहा होगा और तड़प रहा होगा और तवील तवील मुद्दत जहन्नम में इसी कदर चलता रहेगा और अजाब में रहेगा। ये शरीयत का मौके में खुदकुशी करने वाले के सिलसिले में, और यहां देखो ऐसी ही बड़ी गलती हो गई, उंगलियां काट ली, खून बह गया, इंतकाल कर गए। हजरत तुफैल बिन अमर दौसी रजी अल्लाह वान जो उनके साथी थे, जो उनके साथ हिजरत किए थे, वो अपने इस साथी के इस हादिसे के बाद बहुत दुखी, बहुत गमजदा और बहुत टेंशन में रहने लगे
कि अल्लाह का बंदा ईमान लाया, हिजरत किया और इतनी बड़ी गलती करके दुनिया से गया, बहुत दुखी, बहुत गमजदा और बहुत टेंशन में थे। अल्लाह का कानून है, याद रखो, मोमिन जब परेशान रहता है तो कभी कभार अल्लाह की जानिब से मोमिन को तसल्ली देने के जो गैबी इंतजामात होते हैं, किसी किसी के साथ वो सच्चे ख्वाब होते हैं। बुखारी की हदीस है, बुखारी की हदीस है, जब कियामत करीब आ जाएगी तो मोमिन के सारे ख्वाब सच्चे होने लगेंगे। जब कियामत करीब आ जाए क्योंकि तो मोमिन के सारे ख्वाब सच्चे होने लगेंगे। इब्न हजर फरमाते हैं, शारी है बुखारी, कियामत के करीब मोमिन के सारे ख्वाब सच्चे क्यों होंगे? कहा इसलिए कि कियामत के करीब का जमाना फितनों का जमाना होगा, जहां मोमिन अजनबी होगा तो मोमिन परेशान रहेगा उन फितनों से, अल्लाह दीन पर उसे इस्तिकामत के लिए अच्छे और सच्चे ख्वाब दिखाएगा मोमिन को। तो ये अल्लाह का कानून है। अब यहां तुफैल बिन अमर दौसी रज़ी अल्लाह अन्हु परेशान थे, गमजदा थे, दुखी थे कि मेरा साथी इस्लाम लाया, हिजरत किया और इतनी बड़ी कुर्बानी के बाद इतनी बड़ी गलती कर बैठा, सुसाइड करके दुनिया से गया, बहुत दुखी थे। रब्बुल इज्जत ने ख्वाब दिखा, और यह हदीस सही मुस्लिम में मौजूद है, सही मुस्लिम में हदीस, रब्बुल इज्जत ने ख्वाब दिखाया, हजरत तुफैल ने अपने इस दोस्त को देखा, अपने इस साथी को देखा, बहुत अच्छी हालत में खड़े हैं, बहुत अच्छी हालत में और बहुत अच्छी कंडीशन में खड़े हैं। पूछा हजरत तुफैल ने कि भाई सुसाइड करके दुनिया से गए थे, खुदकुशी करके दुनिया से गए थे, अल्लाह ने तुम्हारे साथ क्या मामला किया? उन्होंने जवाब दिया कि सही है कि खुदकुशी जैसा गुनाह करके मैं आया था अल्लाह के पास, पर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने गफर अली बिहिजरती, हिजरत की नेकी के बदले मेरा यह गुनाह माफ कर दिया है, हिजरत की नेकी के बदले अल्लाह ने मेरे इस गुनाह को माफ कर दिया है। हजरत तुफैल ने देखा कि वो हाथ जिसकी उंगलियां उन्होंने काट ली थी, उस हाथ को ढके हुए हैं, उस हाथ को ढके हुए, छुपाए हुए। हजरत तुफैल ने पूछा, ये जो हाथ ढका हुआ ये किस लिए? उन्होंने कहा, कील अली लन नुस्लिहा मिनका मा अफसत, कील अली लन नुस्लिहा मिनका मा अफसत, कहा मुझे माफ तो कर दिया गया है लेकिन मुझसे यह भी कहा गया है कि अपने जिस्म के जिस हिस्से को तुमने अपने तौर पे बिगाड़ लिया, फिर हम उसे दोबारा नहीं बनाएंगे। ये ख्वाब देखकर हजरत तुफैल जागे और जाकर सीधे नमाज फजर में मस्जिद नबवी में हाजिरी दी, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आगे सारा ख्वाब अर्ज किया, आपने तस्दीक फरमाई कि सच्चा ख्वाब है, और आपने साथ ही दुआ फरमा दी, कहा अल्लाहुम्मा वलियतैहि फ़ग़फ़िर, अल्लाह अपने इस बंदे के हाथों को भी माफ फरमा दे। वह हाथों की भी बख्शिश हो गई प्यारे नबी की दुआ से। गौर कीजिए, यह वाकिया सबक देता है कि हमारी जिंदगी में जो गुनाह हो जाते हैं, जो बड़ी बड़ी खताएं हो जाती हैं, तो उनसे माफी का एक जरिया यह है कि जितनी बड़ी गलती, जितना बड़ा गुनाह हमने किया, याद रखें और गुनाह को याद रखकर उतनी ही बड़ी नेकी करें, यह नेकी उस गुनाह का कफारा बन जाएगी। और हजरात, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तीसरी नसीहत इस हदीस में इरशाद फरमाई, कहा वखालिकिन्नास बिखुलुकिन हसन, खालिकिन्नास बिखुलुकिन हसन, कहा हमेशा लोगों के साथ अच्छे अखलाक से पेश आओ, हमेशा लोगों के साथ अच्छे अखलाक से पेश आओ। अखलाक क्या कहें हम, इंसान की पहचान अखलाक से, साहेब ईमान की पहचान अखलाक से, आदमी के तकवे की पहचान अखलाक से। भाइयों, अखलाक बहुत बड़ी चीज है, बहुत बड़ी चीज, ये इतनी बड़ी चीज है कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुनिया में अपनी आमद का मकसद ही को अखलाक में महसूर कर दिया। आपने कहा इन्नमा बुइस्तु लियुतम्मिम मकारिमल अखलाक, दुनिया में मुझे भेजा ही इसलिए गया है कि अखलाक हसना की वो तालीमात जो मुझसे पहले गुजरे पैगंबरों ने दी थी, उन तालीमात को मुकम्मल करने के लिए अल्लाह ने मुझे भेजा है। और याद रखो मेरे भाई, मुसलमानों का जो माजी रोशन रहा, मुसलमानों ने माजी में जो उरूज की तारीख रकम की, मुसलमान जो माजी में सर उठाकर जिए, उसके पीछे सबसे बड़ा किरदार अगर था मुस्लिम कौम, मुस्लिम कम्युनिटी का वो जो अखलाकी मॉरल वैल्यू जिसे कहते हैं, हमारा जो अखलाकी वजन था दुनिया में, हमारा जो अखलाकी वजन था दुनिया में, दुनिया वालों के साथ मुसलमान जिस अखलाक से पेश आते थे,
दुनिया वालों के पास इस कैरेक्टर और अखलाक का कोई जवाब नहीं था। याद रखो ये मक्की सूरतें पढ़िए, जहां अबू जहल अबू लहब सुबह शाम आपको परेशान कर रहे थे, टेंशन दे रहे थे, साजिशें कर रहे थे, उस वक्त अल्लाह रब्बुल इज्जत ने प्यारे नबी से फरमाया वह इन्नका लअला खुल्किन अज़ीम, ए पैगंबर आपके पास एक ऐसा हथियार है, आपके पास एक ऐसा हथियार है कि दुश्मन की सारी साजिशें नाकाम होकर रहेंगी, दुश्मन की सारी तदबीरें नाकाम होकर रहेंगी और तुम कामयाब होकर रहेंगे मुसलमानों। और वो हथियार क्या है? अखलाक का। वइन्नका लअला खुलुकिन अज़ीम, आपने फरमाया खालिकिन नास बिखुलुकिन हसन, सबके साथ खालिकिल मुस्लिमीन ने, खालिकिल मुमिनीन ने, खालिकिन नास सभी के साथ, सभी के साथ अच्छे अखलाक से पेश आओ। बड़ों के साथ अदब का मामला करना, छोटों के साथ प्यार और शफकत का मामला करना, मामलात में अमानतदारी को निभाना, आदों पैमान को निभाना, सलीके की बात करना, हर सामने वाले को रेस्पेक्ट देना। हजरात छोटी छोटी बातें हैं जो बताती हैं कि हम अखलाक में कहां खड़े हैं। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपके पास कोई भी शख्सादा आपसे बात करता, हर एक की बात को इतनी तवज्जो से आप सुनते थे, उसे महसूस होता कि शायद प्यारे नबी ने जितने एहतमाम से मुझे सुना है, शायद किसी और को इतने एहतमाम से ना सुना। मुसाफा करते किसी से, सामने वाला जब तक हाथ ना छोड़ता, प्यारे नबी हाथ ना छोड़ते। ये छोटी छोटी बातें हैं लेकिन आदमी के बुलंद अखलाक को बताते हैं। अमीरों के साथ, मालदारों के साथ जो सुलूक, वही सुलूक गरीबों के साथ, मिस्कीनों के साथ, यतीमों के साथ। प्यारे नबी की मजलिस में, प्यारे नबी के दस्तरखान पे अमीर से अमीर सहाबा भी हैं, गरीब से गरीब सहाबा भी हैं। ना अमीर सहाबा गरीब को हकीर नजरों से देख रहे और ना ही वो गरीब सहाबा अमीरों के साथ बैठने में कोई हर्ज महसूस कर रहे हैं। आपने लोगों को जांचा, तोला, नापा कैरेक्टर की बुनियाद पर, किसी को खानदान की बुनियाद पर, दौलत की बुनियाद पर, चेहरों की बुनियाद पर आपने लोगों को जांचा, नापा, तोला नहीं है। खालिकिन नास बिखुलुकिन हसन, लोगों के साथ अच्छे अखलाक से पेश। और देखो सबसे बड़ी बात, हमारे अखलाक का सबसे बड़ा सबूत, हमारे अखलाक का सबसे बड़ा मजहर क्या है जानते हैं? हमारी जबान, बात करने का अंदाज, बात करने का सलीका, हमारा तर्ज गुफ्तगू। जब हम अपने माँ बाप से बात करते हैं तो कैसे करते हैं, जब अपने बड़ों से बात करते हैं तो कैसे करते हैं, किसी के साथ भी हो, ये इतनी बड़ी बात है। सलीके की गुफ्तगू, अच्छी गुफ्तगू, संजीदा जबान, सलीकामंद गुफ्तगू, ये इतनी बड़ी बात है कि अल्लाह ने बनू इसराइल से बाकायदा वादा लिया। सूरह बकरा में है वकूलू लिन्नास हुस्ना, वकूलू लिन्नास हुस्ना, अल्लाह कहता है बनू इसराइल से हमने मूसा अलैहिस्सलाम के वास्ते से वादा लिया कि वादा करो सभी लोगों से अच्छी गुफ्तगू करोगे। जबान बताती है कि हम कहां खड़े हैं। एक साहेब अखलाक की जबान पे गाली गलोच कभी नहीं आया करती, एक साहेब अखलाक बात बात पे गुस्सा नहीं किया करता, साहेब अखलाक वादा खिलाफी नहीं किया करता। जबान अच्छी होनी चाहिए, मीठी होनी चाहिए। इस मामले में हम प्यारे नबी की सुन्नत से कितने दूर हैं। वो हदीस आपने सुनी है, आप घर के अंदर मौजूद थे, एक शख्स ने दस्तक दी दरवाजे पर, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया गया कि वो शख्स आना चाह रहा है, एक शख्स था मदीने का। आपने कहा वो शख्स? आपने कहा बिसाखुल अशीरा, अरे ये तो मदीने का सबसे बुरा इंसान है, वो कोई मुनाफिक रहा होगा। लेकिन आपके पास, आपके पास सभी किस्म के हर तरह के लोग आते थे, आप किसी आने वाले को नहीं नहीं बोलते थे। जब वो दरवाजे पे था और आपको पता चला वो आना चाह रहा, आपने कहा ये तो हमारी मदीने की सोसाइटी का सबसे बुरा इंसान है। पर आप किसी को रोका नहीं करते, आपने कहा आने दो उसको। आया वो शख्स, आपने उसको इतना रिस्पांस दिया, इतनी इज्जत दी, इतनी मीठी गुफ्तगू की, हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह अन्हा देखती रह गई, तकती रह गई। जब वो बात करके जा चुका, हजरत आयशा ने ताज्जुब से कहा अल्लाह के नबी, वो बाहर था तो उसके बारे में आपका तासुर यह था कि ये मदीने का सबसे बुरा इंसान है, लेकिन बातचीत और गुफ्तगु इतनी मीठी आपने उसके साथ की। आपने हजरत आयशा से कहा या आयशा वमता वजदतिनी फाहिशा, आयशा पूरी जिंदगी में बताओ मैंने कब और किसके साथ सख्त कलामी और बदजबानी की है कि इसके साथ करूं, बताओ। ये आपकी पूरी जिंदगी का कैरेक्टर है।
जिस शख्स के बारे में नबी के दिल का तासुर यह है कि यह हमारी सोसाइटी का सबसे बुरा इंसान है और उसके साथ इतनी मीठी गुफ्तगू। आज हमारे नौजवानों को अपने माँ बाप के साथ ये जबान नसीब नहीं है, अपने माँ बाप के साथ ये तर्ज गुफ्तगू नसीब नहीं है, अपने बड़ों के साथ ये अदब नसीब नहीं है। या जायजा ले लो अपने बड़ों के साथ कैसे बात करते हो। अखलाक बहुत बड़ी चीज है। खालिक الناس بخلق حسن, शरीयत ने कहा लोगों से मिले तो मुस्कुराते चेहरे से मिलो, मामूली सा अमल है। मुस्कुराते चेहरे के साथ मिलना मामूली सा अमल है, लेकिन इसके नतीजे नताइज बहुत अजीम है। चेहरे की ये मुस्कुराहट बताती है कि आपके दिल में तकब्बुर नहीं है, चेहरे की मुस्कुराहट बताती है कि आप सामने वाले को हकीर नहीं समझ रहे। हमेशा गुस्से के चेहरे से, रोब के चेहरे से कभी मुस्कुराना नसीब नहीं, ये सब अच्छी आदत है नहीं। कहा कि लोगों से मिलो मुस्कुराते चेहरे से मिलो। ला तहकिरन मिन अलमारूफी शैया वलो अंतलका कभी वजिंतली, कभी किसी नेकी को मामूली मत समझो, भले से वो नेकी अपने भाई से मिलते हुए मुस्कुराते चेहरे से मिलने की नेकी क्यों ना हो। चेहरे की एक मुस्कुराहट दिल की कदूरत को धो के रख देती है, दिल के गुबार को धुल के रख देती है। आज हजरात अखलाक की बड़ी कमी है, अखलाक की हम मुसलमानों में बड़ी कमी है, और मौजूदा दौर में जो सवाल हम देख रहे हैं ये सवाल नतीजा है अखलाकी सवाल का। हम अखलाक नबूवत से बहुत दूर हो गए, नबी के कैरेक्टर से हम बहुत दूर हो गए, तो नतीजे में मौजूदा जवाल और जिल्लत की जो जिंदगी आज हम देख रहे हैं और झील रहे हैं सह रहे हैं, ये हमारे कैरेक्टर में कमी का नतीजा है। जैसे मैंने कहा ये ऐसी कीमती नसीहतें हैं, तीन नसीहतें, एक पे भी कमा हक हो अमल हो बेड़ा पार है, और सादतमंद है वो लोग और खुश नसीब है वो लोग जो इन तीनों नसीहतों पर अमल कर रहे हो करते हो। रब्बुल इज्जत से दुआ के परवरदिगार आलम मुझ कहने वाले को, आप सभी सुनने वालों को प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इन अजीम कीमती नसीहतों पर अपनी जिंदगी में अमल करने की तौफीक अता फरमाए। रब्बुल इज्जत हम सबको उसने आज जिस तरह उसके इस घर में जमा होकर कुछ वाज़ो नसीहत की गुफ्तगु सुनने की सआदत नसीब फरमाई। रब्बुल इज्जत जन्नतुल फिरदौस में भी हम सबको अपने फजल व करम से इकट्ठा फरमाए, और नारे जहन्नम से हम सबको अल्लाह ताला बचाए। आमीन। बारकल्लाह बारकल्लाह लना व लकुम फिल कुरान अल अज़ीम व नफ़अना व इय्याकुम बिमा फीही मिन अल आयाति व ज़िक्र अल हकीम इन्नहु तआला जवादुन करीम मलिकुम बर्रुर रऊफुर रहीम व रब्बुन हलीम।